हट साला, नीचे उतर, नीचे उतर। साला तुमको अपने साथ लाके गलती कर दिया, भाग यहाँ से। बाप रे, पता होता इतना खतरनाक खांसी आ रहा है तो लाते ही। भैया बस एक बार ले चलिए, दोबारा मत लाना हमको। हट साला, बैठना है तो सीट पर बैठो या खोपड़ी पर बैठोगे? नीचे उतर। चले भैया। बड़े खतरनाक लोग हैं। अबे बाइक कहाँ है? बाइक तो चांद पर छूट गई। सारी बहाने